अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस स्किल में मज़र इकबाल के साथ एक और वीडियो में खुशामदीद। तो जैसा कि आप ये कैपेसिटर्स देख रहे हैं, तो ये इलेक्ट्रिक फ़ैन और मोटर्स के अंदर इस्तेमाल होने वाले कैपेसिटर्स हैं। तो इसको हम टेस्ट करेंगे इन कैपेसिटर्स को और देखेंगे कि इनकी कंडीशन क्या है। मतलब कि कैपेसिटर जो है वो 100% ठीक है, 50-50 है या फिर बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है। और इन कैपेसिटर्स की कंडीशन आपकी मोटर, आपके पंखे पर किस तरह असरअंदाज होती है। अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिल सकें। तो कैपेसिटर को चेक करने के लिए दो तरीके होते हैं। एक तो मल्टीमीटर से टेस्ट किया जाता है और दूसरा इसको जो है इसका चार्ज चेक किया जाता है। इसको चार्ज करके टेस्ट किया जाता है कि ये करंट को स्टोर कर रहा है या नहीं। तो मल्टीमीटर जो कैपेसिटर को चेक करने के लिए होता है वो कैपेसिटी चेक करता है कैपेसिटर की, और उससे हम देख पाते हैं कि आपका कैपेसिटर जो है वो ठीक है या नहीं है। तो जो मल्टीमीटर कैपेसिटर को टेस्ट करते हैं उनके अंदर कैपेसिटर को टेस्ट करने वाला फीचर होना चाहिए। आम मल्टीमीटर हर मल्टीमीटर से कैपेसिटर को टेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये एसी कैपेसिटर्स होते हैं और इनके जो है चार्ज इनके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। तो कैपेसिटर का जो काम होता है वो मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियो देखनी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो कैपेसिटर जो है वो करंट को स्टोर करता है, चार्ज करता है आर्जी तौर पे, यानी कि एक बैटरी की तरह ये काम करता होता है। इसको टेम्परेरी बैटरी भी कहते हैं। तो कैपेसिटर जब ख़राब हो जाता है तो इसके अंदर जो है करंट को स्टोर करने की जो कैपेसिटी होती है वो नहीं रहती, जिस वजह से ये कैपेसिटर जो है हमारे डैमेज हो जाते हैं। और ये हमारी डिवाइसेस पे, हमारी अप्लाइंसेस पे किस तरह असरअंदाज होते हैं कि अगर आपका कैपेसिटर जो है वो 100% ठीक है तो फिर तो आपका पंखा या आपकी मोटर जो है वो बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में चलेगी। लेकिन अगर आपका कैपेसिटर वीक हो चुका है, कमज़ोर हालत में है, तो फिर आपका पंखा जो है उसकी स्पीड कम हो जाती है। और अगर आपका कैपेसिटर बिल्कुल ही डैमेज हो चुका है तो इससे क्या होता है कि आपके मोटर या पंखा जो है वो स्टार्ट नहीं हो पाता। उसको अगर आप हाथ से घुमाएंगे तो स्टार्ट हो जाता है, अदरवाइज आपका पंखा खुद से स्टार्ट नहीं होता। तो इसको टेस्ट करते हैं। तो इसको टेस्ट करने के लिए क्या करना है हमने कि आपने एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है, कोई भी इस तरह की वायर ले लें, ठीक है। इससे हमने इसको कैपेसिटर को करंट देना है। तो इसको करंट देने के लिए हम यहाँ पे सीरीज़ बोर्ड यूज़ करेंगे। इसके अंदर 200 वाट का बल्ब लगा हुआ है और ये सीरीज़ स्विच है इसके अंदर। तो हम इस वायर को इस बिजली के बोर्ड में लगा देंगे। अब आपने इस वायर को सिरों से हाथ नहीं लगाना क्योंकि इसके अंदर जो है करंट मौजूद है। आप देख रहे हैं जैसा कि इन वायर्स को शॉर्ट करने से लाइट जो है, सीरीज़ लैंप जो है वो जलना शुरू हो गया। तो अब आपने करना क्या होता है कि इस कैपेसिटर को थोड़ा सा करंट दे के, स्पार्क दे के आपने इसको चार्ज करना है। तो आपने इसको ज़्यादा टाइम इस यहाँ पे डायरेक्ट बोर्ड में नहीं लगाना। तो आपने कैपेसिटर को दोनों तारें लगानी है और हल्का सा चार्ज करना है, ठीक है। तो चार्ज करने के बाद आपने वायर का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है और इन दोनों पॉइंट्स को शॉर्ट करेंगे तो आपको इस तरह से पटाखे की आवाज़ आएगी, इसमें स्पार्क आएगा। तो इसके अंदर अगर स्पार्क आए, पटाखे की आवाज़ आए, तो इसका मतलब ये है कि आपका कैपेसिटर जो है वो गुड कंडीशन में है, ठीक है, ठीक है। तो अगर आपका कैपेसिटर स्पार्क की आवाज़ ज़्यादा नहीं देता, हल्का सा स्पार्क होता है, तो फिर वो आपका कैपेसिटर ठीक नहीं होगा। आप देख रहे हैं कि इतनी चिंगारी आती है और इस तरह आवाज़ भी आती है इसकी स्पार्किंग की। तो अब ये वाला जो कैपेसिटर है ये बिल्कुल ठीक है, इसका स्पार्क भी आ रहा है, उसमें से आवाज़ भी आ रही है पटाखे की, ठीक है। तो ये 400 वोल्ट का 3.5 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर है। तो ये कैपेसिटर आपका गुड कंडीशन में है, बिल्कुल ठीक है। इसके अलावा अब एक ये कैपेसिटर है तो इसको भी टेस्ट कर लेते हैं। तो इसको टेस्ट करने के लिए भी आपने इसको थोड़ा सा चार्ज करना है। अब इस कैपेसिटर को आप फिर से शॉर्ट करके देखेंगे तो इसके अंदर से भी स्पार्क की आवाज़ भी आई है और आपको स्पार्क नज़र भी आ रहा है। तो इसका मतलब है कि ये कैपेसिटर भी आपका ठीक है और बहुत अच्छा खासा स्पार्क ये कर रहा है, आपको आवाज़ आ रही होगी इसमें। इसके बाद हम इस कैपेसिटर को चेक करके देख लेते हैं तो इसकी कंडीशन क्या है। तो इसको हम यहाँ पे लगाते हैं और इसको अब हम शॉर्ट करके देखते हैं तो कोई स्पार्क नहीं है इसके अंदर। तो ये कैपेसिटर आपका बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो अगर ये कैपेसिटर इस तरह की कंडीशन में हो तो आपका कैपेसिटर बिल्कुल डैमेज हो चुका है। इसके अलावा ये एक मोटर का कैपेसिटर है तो इसको भी उसी तरह से हमने चार्ज करना है। थोड़ा सा इसको स्पार्क करा के देखते हैं।
तो देख रहे हैं आप यहाँ पे इसके अंदर जो है स्पार्क हल्का सा है, कुछ ख़ास स्पार्क नहीं दिया इसने, ना ही इसने आवाज़ दी। तो ये कैपेसिटर आपका ख़राब है। तो ये 2 कैपेसिटर्स ख़राब हैं और 2 ये कैपेसिटर जो है गुड कंडीशन में हैं। तो अगर आपका कैपेसिटर स्पार्क तो कर रहा है लेकिन हल्की स्पार्क है, उसमें आवाज़ नहीं आ रही, तो इसका मतलब है कि आपका कैपेसिटर जो है वो 100% ख़राब नहीं हुआ, बल्कि उसमें थोड़ी बहुत जान है, लेकिन आपका वो कैपेसिटर जो है वो अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा। आपकी अप्लाइंसेस जो आपकी मोटर या आपका पंखा जो है वो ठीक नहीं चलेगा, उसकी स्पीड कम हो जाएगी। उसको आप रिप्लेस कर देंगे तो आपके पंखे की स्पीड वापस पहले वाली कंडीशन पे आ जाएगी। तो इस तरह अगर आपके पंखे की स्पीड जो है वो कम हो जाती है या फिर आपका पंखा जो है वो रुक जाता है, तो उसमें आप जो है उसका कैपेसिटर चेंज कर सकते हैं, चेक करके टेस्ट करके रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो है पंखा वो अपनी पहले वाली स्पीड पे भी आ जाएगा और ठीक काम करना शुरू कर देगा।